स्पोर्ट बाइक लेना हर लड़के का सपना होता है, लेकिन बहुत सारे लोग इतनी महंगी बाइक लेने के बाद अनजाने में कुछ गलतियां कर देते हैं। जैसे कि गलती क्या है? एक गलती ये है कि बहुत कम फ्यूल पे ऑपरेट करना गाड़ी को। तो दरअसल क्या है ना, आपकी जो बाइक है, स्पोर्ट बाइक है, इनमें अपने आप में एक कंप्यूटर लगा है, जिसका एक पार्ट मैं आपको डिफ़ाइन करता हूँ। ECU, इंजन कंट्रोल यूनिट। तो इसकी इंजन कंट्रोल यूनिट जो है, वो जब आप चाबी ऑन करते हो, इग्नाइट करते हो, तो इसका जो फ्यूल इंजेक्शन है, इंजन कंट्रोल यूनिट है, फ्यूल इंजेक्शन में उतना ही फ्यूल भेजता है जितना कि रिक्वायर्ड है गाड़ी स्टार्ट करने के लिए। सेंसर्स अपने हिसाब से काम करते हैं और उतना ही पेट्रोल इंजेक्ट करते हैं जितने की ज़रूरत होती है। ठीक है। अगर आप कम फ्यूल पे ऑपरेट करते हैं तो उन सेंसर्स के ख़राब होने का डर रहता है। फ्यूल पंप में जो मोटर है उसके ख़राब होने का डर रहता है, क्योंकि मोटर फ्यूल को खींचता है, तो वो ख़राब होने का उसका डर रहता है। आगे चल के गाड़ी मिसफायर करेगी। बेहतर है 2 से 3 लीटर पेट्रोल कम से कम मेंटेन करना है गाड़ी में। मैं तो कहता हूँ 2 से 3 नहीं, एटलीस्ट 5 लीटर का पेट्रोल मेंटेन करो। इतनी महंगी बाइक ली है, बजट तो अच्छा खासा होगा, कम से कम 5 लीटर पेट्रोल रखो बाइक में हमेशा। मैं अपनी बाइक का टैंक हमेशा फुल करके रखने की मेरी आदत है। तो गाड़ी में पेट्रोल बनाए रखो यार, 4 से 5 लीटर पेट्रोल बनाए रखो हमेशा। और इतनी महंगी गाड़ी ली है, छोटी छोटी गलतियों से नुकसान हो जाएगा और बड़े बड़े खर्चे करने पड़ जाएंगे। नई बाइक का नुकसान हो जाएगा आपकी।